तहसीलदारांच्या आदेशाला अतिक्रमण धारकांची केराची टोपली अवैध अतिक्रमण धारक शाळेमध्ये तर विद्यार्थी शाळेच्या आवारात तहसीलदार स्वस्त अतिक्रमण धारक शाळेतल्या खोलीत बसले मस्त तर शाळेच्या बाहेर विद्यार्थी पावसात भिजून झाले तरस्त जालना तालुक्यातील मजरेवाडी येथे जिल्हा परिषद शाळेवर स्थानिक नागरिकांनी अतिक्रमण केले आहे या, के या संदर्भात शाळेच्या मुख्याध्यापकांसह शिक्षकांनी तहसीलदार यांना निवेदन देखील दिले आहे तहसीलदार यांनी अतिक्रमणधारकांना तीन दिवसाचा अवधी दिला होता मात्र तीन दिवस उलटल्यानंतरही अतिक्रमणधारकांनी अतिक्रमण हटविले नसल्यामुळे शिक्षकांनी शाळा बाहेर भरविली आहे विद्यार्थ्यांना भर, भर पावसात भिजावे लागत आहे त्यामुळे आता या अतिक्रमणधारकावर काय कारवाई करण्यात येते हे बघण्यात महत्वाचे ठरणार आहे विद्यार्थ्यांचे शैक्षणिक आयुष्य खराब होत असून सदरील शाळेच्या खोल्या अतिक्रमणधारकांनी तीन दिवसात खाली कराव्या असे आदेश जालना तहसीलदार यांनी दिले होते मात्र अतिक्रमणधारकांनी त्या खोल्या खाली न केल्यामुळे विद्यार्थ्यांना उघड्या उघड्यातच बसावे लागत आहे त्यामुळे तहसीलदार स्वस्त शाळेतल्या खोलीत शाळेच्या बाहेर विद्यार्थी पावसात भिजून झाले तर प्रशासनाने याचा तोडगा लवकर काढावा अशी प्रतिक्रिया शाळेचे मुख्याध्यापकांनी दिली आहे तर यावर प्रशासन काय कारवाई करणार याकडे सर्वांचेच लक्ष आहे जो स्कूल मजरेवाडी जालना जिल्हा तालुका जिला जालने के अंदर की स्कूल है ये मजरेवाड़ी की उर्दू और मराठी मीडियम की ये जिला परिषद उर्दू उच्च प्राथमिक शाला मजरेवाड़ी और मैं इसका जो तो हेड मास्टर हूँ सदर मुदरिस इस स्कूल का जो है तो और इस स्कूल के अंदर आठ से नौ टीचर मराठी उर्दू मीडियम के नौ टीचर की तादाद है जो हम पढ़ा रहे हैं और बारह चार दो हजार चौबीस को जो है आतिक्रमान ग्राम पंचायत तहसीलदार मैडम ने हटाया हुआ है यहाँ का पूरा ये और उसके बाद में बारह चार दो हजार चौबीस में तो शाम में इन लोगों को रहने के लिए जगह व्यवस्था नहीं थी तो हमको तहसीलदार मैडम का टोंडे आदेश आया तो हमने इनको रहने के लिए इस्कूल इनके अंदर में दी थी उस तो दिन से अभी तक ये लोग इसी के अंदर है और जब से अभी इसको पंद्रह तारीख से हमारा स्कूल ओपनिंग हुआ है और इसको बच्चे बाहर बैठ रहे हैं हम टीचर भी हम बाहर है हमारे लोग बैठने के लिए कोई व्यवस्था नहीं हुई सब एक ही ऑफिस है हमारा उसके अंदर हम लोग बैठ रहे हैं और बच्चों को बाहर क्लासेस के बाहर पढ़ा रहे हैं और दूसरी बात ये है कि बच्चों का जो है तालीमी नुकसान हो रहा है इसीलिए हमने हमारे तरफ से हमारे जो बीओ है घर शिक्षा अधिकारी पंचायत समिति जालना हमने इनको अपनी तरफ से निवेदन भी दिया है दो तीन मरतबा अभी उनको कोई आदेश आया नहीं आया ये ग्राम पंचायत जो है तो उस पर डिपेंड करती है बी तो तो वीडियो साहब ने भी लेटर दिया है उनको अभी कब खाली होता है मालूम नहीं लेकिन ज्यादातर हमारे बच्चों का पढ़े का बहुत नुकसान हो रहा है आपकी मांग है हमारी मांग मांगनी है कि हमारे जो स्कूल के अंदर जो लोग बैठे हैं वाले बस इनको स्कूल से निकालना हमारे स्कूल हमारे बच्चों का तालीम में नुकसान हो रहा है महोदी ना शेख तालीफ शेख अहमद कुरैशी